أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم. بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلوات الله ایک مرتبہ اور بلند تر سن. درادران انسانی، عزیزان ایمانی اور مسلمانان حسینی، قرآن کریم کی آیت الکرسی کے ضمن میں قیومیت حق یا نظام حق اور قیام حسین، اس عنوان سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، اور آج اس عزا خانے کی آخری مجلس ہے. بہت انتظار رہتا ہے محرم کا، اور کیسی سرعت کے ساتھ محرم گزر گیا. بہرحال انشاءاللہ اگر زندگی نے وفا کی تو یہ گفتگو پھر جاری رہے گی انشاءاللہ. گفتگو کا آغاز ہوا ہے، ابھی گفتگو کسی منزل تک نہیں پہنچی. اب یہ مقرر عرض کرتا رہا ہوں، لیکن یہ اس مقرر جملے میں بھی جو کیفیت مجھے محسوس ہوتی ہے، اس لیے کہ اس مقرر جملے میں بھی جو عظمت قرآنی سامنے آتی ہے وہ اپنی جگہ مسلم ہے. کہ یوں تو قرآن مجید کی ہر آیت بے پناہ ہے، لیکن آیت الکرسی جس میں احاطہ ذات الہی کا بیان ہے کہ وسع کرسیہ السماوات والارض، حق سبحانہ و تعالی کے اقتدار نے، اس کی سلطنت نے، اس کے علم نے، اس کی قدرت نے تمام آسمانوں اور زمین کا احاطہ کیا ہوا ہے.
جہاں اس احاطے کا بیان ہو، اس بیان کا احاطہ بھی ہم جیسے ناقص کیسے کر سکتے ہیں؟ آیت الکرسی، مکمل آیت الکرسی تو اپنی جگہ، اگر کئی برس تک یہ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے تو آیت الکرسی کے مطالب ختم ہونے والے نہیں ہیں، لیکن خود اسم مبارک الحی القیوم، میں نے گزارش کی کہ تمام اسماء حسنہ اس الحی القیوم میں سموئے ہوئے ہیں. کل تک گفتگو جس منزل تک پہنچ گئی وہ یقیناً طالب علموں کے لیے تو بہت فکر انگیز ہے. ذات حق لامتناہی ہے، اس کا فیض بھی غیر منقطع ہے، اور اس کا فیضان بھی لامتناہی ہے. اور چونکہ یہ عالم ہستی و عالم خلقت فیض حق ہے، اس لیے یہ عالم خلقت بھی لامتناہی ہے. اس اعتبار سے جو ہمارے سائنسداں حضرات کبھی کبھی کہتے ہیں کہ ہم نے ٹیلیسکوپ کے ذریعے سے کائنات کے کناروں تک نظر ڈالی، کائنات کے کنارے ہی نہیں ہیں تو آپ کی نظر کیسے پہنچے؟ جتنی دور بھی نظر پہنچ جائے سمجھیے بس اپنے ارد گرد دیکھ لیا. آپ کو اندازہ نہیں کائنات کتنی وسیع ہے. جتنی قوی ٹیلیسکوپ بھی ہو آپ کی، اور جہاں تک بھی نظر پہنچے، جہاں تک آپ کی نظر پہنچ جائے سمجھیے کہ وہ آپ کے ارد گرد گردش کر رہی ہے نظر، ورنہ وسعت کائنات، عرصہ وجود کی پہنائی، عالم ہستی کی وسعت اور بلندی و گہرائی لامتناہی ہے. کیوں لامتناہی ہے؟ اس لیے کہ خالق لامتناہی ہے. جس کے پاس جو ہوتا ہے وہ وہی دیتا ہے، یہ یاد ہوگا نا، جو جیسا ہوتا ہے وہ ویسا ہی خلق کرتا ہے، یہ بھی یاد ہوگا. وہ خیر محض ہے، اس نے جو کچھ خلق کیا خیر. وہ حق ہے، اس نے جو کچھ خلق فرمایا حق. وہ حی ہے، اس نے جو کچھ خلق فرمایا اس میں بھی حیات کی تجلی ہے. جو کچھ بھی آپ کو نظر آتا ہے اس میں حیات کی کوئی نہ کوئی رمق ہے، آپ اسے درک کر سکیں یا درک نہ کر سکیں. دیکھیے مسئلے دقیق چھڑ جاتے ہیں. جس چیز کو آپ جماد سمجھتے ہیں اس کو وجود حاصل ہے یا نہیں؟ اور اگر وجود کا کے قائل ہوں گے آپ تو حیات مساوق وجود ہے. حیات مساوق وجود ہے، یہ بہت ہی غریب کلمہ ہے آپ کے لیے، مگر دیکھیے پھر مثال عرض کر، وہ لوگ اعتراض کرتے ہیں یہ بہت مشکل الفاظ لے آتے ہیں. مشکل الفاظ لے آنا کوئی علمی جرم ہے؟ مشکل مطالب لے آنا اور مشکل مطالب سے روشناس کرنا کوئی علمی جرم ہے؟ یا علمی مطالب کا قبول نہ کرنا علمی جرم ہے؟ بے شک بے شک. لو آپ
अंग्रेज़ी डिक्शनरी फिर मैं मिसाल दूंगा बच्चों वाली कि हर साल इंग्लिश डिक्शनरी का नया एडिशन आता है, उसमें कुछ नई डिफिनीशन ऐड होती हैं, कुछ नए वर्ड्स ऐड होते हैं, कुछ पुराने वर्ड्स निकाल दिया जाते हैं। ये और बात है कि वो नए वर्ड्स की सतह जो है वो मानवीय एतबार से बुलंद नहीं, बल्कि हर साल देखिए तो उसकी क्वालिटी, कैफियत, सियाक सबाक के एतबार से, तहजीबी एतबार से, सकाफती एतबार से वो पस्त से पस्तर होती चली जा रही है। ये एक अलग बहस है, मगर इजाफा कुछ ना कुछ हो रहा है। कभी कभी कुछ अच्छी इस्तिलाहें भी इजाफा हो जाती हैं। आप क्यों इस बात पर मुसिर हैं कि जो डिक्शन आपका, जो लफ्जियात का ज़खीरा और जो उसलूब आपका 100 बरस पहले था या 200 बरस पहले था या 400 बरस पहले था वही बाकी रहे? ये जुमूद किस लिए? जिसे बाकी रहना है वो बाकी रहेगा, चाहे आप बिगाड़ना चाहें। कुरान मजीद बाकी रहने के लिए आया है, बाकी रहेगा। कुरान मजीद की आयतें दोहराई जाती रहेंगी मगर वो हमेशा कंदे मुकर्रर महसूस होंगी, वो कभी फरसूदा नहीं होंगी, उनकी लज्जत में कभी कभी कमी नहीं आएगी। सुखनान पैगंबर, सुखनान मासूमीन, पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अइमा अथहार के खुतबात और कलिमात और कलिमात क़िसार वही हैं, बाकी रहेंगे। लेकिन उनकी रोशनी में अक्ल बशरी जो तरक्की कर रही है उसकी अपनी ज़रूरत है कि नए अल्फाज, नई तारीफ़ात, नई ताबीरात, नई तशबीहें, नए इस्तियारे, नए मबाहिस शामिल किए जाएं, बात आगे बढ़ाई जाए। एक सवाल परसों से बार बार मेरे सामने लाया जा रहा है और इस वक्त बतौर ख़ास लाया गया, और सवाल अहम भी है, लेकिन अब जो तहरीरी शक्ल में सवाल आया मेरे सामने तो अंदाज़ा हुआ कि बात समझी ही नहीं गई, और इसलिए अच्छा सवाल अच्छा होने के बावजूद अच्छा नहीं रह गया। सवाल अगर उस सतह से होता तो बहुत उम्दा सवाल था। मैंने अर्ज़ किया था कि अलहई, कलिमे अलहई, इसमें मुबारक अलहई का इतलाक ज़िंदगी की बसीत तरीन सतह पर होता है या बसीत तरीन सतह पर भी हो सकता है, लेकिन अलकयूम का इतलाक ज़िंदगी के कमालात जब अपने दरजे उरूज पर और कमाल मेराज पर और मेराज कमाल पर पहुंच जाते हैं तब अलकयूम का इतलाक होता है। समझने वाले ने यह समझा कि हर वजूद का सफ़र ज़िंदगी जब कमाल तक पहुंच जाए तो उसे कयूम कह सकते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। ये तो मैंने एक मरतबा भी गुजारिश नहीं की। ये नहीं कि हर शय जब अपने कमाल तक पहुंच जाए तो उसे कयूम कहें, ऐसा नहीं है। ये मफहूम समझना ज़रूरी है। मफहूम आम है, मिसदाक ख़ास है। मफहूम आम है, मिसदाक ख़ास है। ये मफहूम मसलन वाजिबुल वजूद, वाजिबुल वजूद एक आम मफहूम है लेकिन मिसदाक ख़ास है। वाहिद एक आम मफहूम है, मिसदाक ख़ास है। कलिमे समद डिक्शनरी मीनिंग के एतबार से आम मफहूम व मानी का हामिल है, मिसदाक ख़ास है। वाज़े हैं? तो जब डिफिनीशन बयान होती है, जब तारीफ़ की जाती है तो उसमें उमूम व इतलाक होता है, उसमें मफहूम आम होता है, मगर मिसदाक अगर ख़ास है तो वो ख़ास है। तारीफ़ के एतबार से वाजिबुल वजूद यानी वो वजूद जो किसी और वजूद का मोहताज ना हो, जो कायम बिज़ात हो, जो हमेशा से हो और हमेशा रहे, जो जो ताबीरें वाजिबुल वजूद के लिए हैं। और
ये मफहूम आम है, लेकिन मिसदाक इसका बस एक है। ज़ात हक सुबहानहु व तआला के अलावा कोई वाजिबुल वजूद नहीं है, इसलिए वाजिबुल वजूद बस वही है। हाँ, एक थानवी एतबार से वाजिबुल वजूद का इतलाक और होता है दूसरे मुमकिनात पर, जब वो वाजिब हो जाएं अपने वजूद के एतबार से, वो बहस अलग है, इस वक्त छेड़ने की नहीं है। क़य्यूम उस ज़ात पर इतलाक होगा कलेमा जिसमें हयात के तमाम इम्कानात अपने दरजे कमाल पर हों, ये एक आम तारीफ है, मगर वो ज़ात बस एक है, एक से ज़्यादा नहीं है। जिस ज़ात के अंदर हयात के तमाम कमालात अपने नुक्ते उरूज पर हैं, और वो हैं नुक्ते उरूज पर, नुक्ते उरूज तक पहुँचे नहीं हैं, ये नहीं है कि वो इब्तदाई सतह से सफ़र शुरू हुआ और फिर कमालात के सफ़र तय करता हुआ मेराज तक पहुँचा, तो अल्लाह सुबहानहु व तआला की ज़ात नऊज़ु बिल्लाह पहले एक बसीत दरजे पर थी और उस पर सिर्फ़ अलहई का इतलाक़ होता था, जब वो अपने कमाल तक पहुँच गई तब वो अलकय्यूम कहलाई। ऐसा कोई सफ़र ज़ात खुदावंदी में मुतसव्वर नहीं है। वो ज़ात वाजिब है, जामे कमालात है, वो अलहय्युल कय्यूम था, अलहय्युल कय्यूम है, अलहय्युल कय्यूम रहेगा। जो बुनियादी कमालात हस्ती हैं, जो बुनियादी कमालात हयात हैं, वो भी उसमें हमेशा से हैं और हमेशा रहेंगे। असल ये हमेशा से और हमेशा तक, ये से और तक, ये ज़हन बशर की मजबूरी है, क्योंकि हम आगाज़ व अंजाम के बग़ैर सोच ही नहीं सकते, इसलिए कि हम जिस चीज़ पर भी नज़र डालते हैं उसका एक आगाज़ है, एक अंजाम है। खुद हमारी हस्ती हमारा एक आगाज़ है, एक अंजाम है। हर चीज़ जो कायनात में हमें नज़र आ रही है उसमें एक आगाज़ है, एक अंजाम है। हर दिन किसी न किसी लम्हे शुरू होता है, किसी न किसी लम्हे वो ख़त्म हो जाता है। हर रात किसी न किसी लम्हे शुरू होती है, किसी न किसी लम्हे ख़त्म हो जाती है। तो जब दिन और रात में तगैर है, आगाज़ है, अंजाम है, तो सरमद का तसव्वुर कैसे कायम हो सकता है। ज़हन बशरी में सरमद का तसव्वुर कायम नहीं हो सकता, ये मजबूरी है। लेकिन फिर भी तसव्वुर को ज़हन से करीब लाने की कोशिश हमेशा की जाती है और हमेशा की जाती रहेगी। अब यहाँ ठहर कर देखिए, बहस बहुत दकीक है, इसका अंदाज़ा तो आपको भी हो ही गया होगा, बहस बहुत दकीक है। चूँकि वो अलहय्युल कय्यूम था, अलहय्युल कय्यूम है, अलहय्युल कय्यूम रहेगा। उसके यहाँ ये नहीं है कि ज़िंदगी इब्तदाई सतह पर थी फिर दरजे कमाल तक पहुँची, वो जामे कमालात था, जामे कमालात है, जामे कमालात रहेगा। उसे हम बस इन्हीं अल्फाज के ज़रिए से जिस तरह भी समझ सकें, उसकी ज़ात मुनज़्ज़ह को, उसकी ज़ात मुतआली को, उसकी ज़ात आली को, उसकी ज़ात अली को, उसकी ज़ात अज़ीम को। अली और अज़ीम तो इसी में मौजूद है। नारे सलावत।
एक सलावत पढ़ दीजिए। अब देखिए क्या करें हम, बाज़ अल्फाज और अस्मा मुश्तरक हैं तो हैं, अब इसमें जो शान इश्तराक पाई जाती है, अगर इसमें कोई एज़ाज़ का पहलू है तो वो है, उसका इनकार नहीं किया जा सकता। हसद करने वाले हसद करते हैं तो उन्हें अपने दिल का इलाज करना चाहिए। एक ज़माने में कुरान मजीद की तिलावत की जाती थी, जब तिलावत ख़त्म होती थी, तिलावत के आदाब में कि शुरू करते थे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, अब भी करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और जब तिलावत ख़त्म होती थी तो कहते थे सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अब बाज़ हज़रात ने सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम कहना छोड़ दिया। यानी कमाल है, किसी एक हस्ती से ऐसा बोग्ज है, नाम हक नहीं लेते, नाम हक नहीं लेते। आइए फिर आयतुल कुर्सी भी एडिट कर दीजिए, जब आयतुल कुर्सी आखिर तक पहुंचे तो कहिए वसिअ कुर्सियुहु समावाति वल अर्ध वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अज़ीम। है जुरात तहरीफ की, अली उसका नाम है, उसी का नाम समझ के लीजिए। अली उसका नाम है, उसी का नाम समझ के लीजिए। जब या अली कहिए तो जहन में वो हो। कभी शिर्क का शायबा पैदा नहीं होगा। और अगर किसी और हस्ती को उसने खुद अपना नाम दिया है तो उस हस्ती की एतराफ का भी कलमा पढ़िए। बहरहाल गुफ्तगु समेट रहा हूँ, बहुत सी बातें आज गुजारिश करनी है और दामन वक्त बहरहाल महदूद है। हर चंद के परवरदिगार जजाए खैर अता फरमाए और सेहत व सलामती से रखे, आफियत दारैन अता फरमाए आप सबको और ये फर्श अज़ा बिछाने वाले को, जहाँ जहाँ भी फर्श अज़ा बिछता है उन सब के लिए मेरी यही दुआएं हैं, जहाँ जहाँ भी। अब इस वक्त यहाँ चूँकि नजमुल हसन जाफरी साहब के यहाँ गुफ्तगु हो रही है तो उनके लिए दुआ करता हूँ, परवरदिगार उन्हें सेहत व आफियत से रखे। मुसलसल मुझसे कहते रहते हैं कि देखिए वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, और क्या क्या अखलाकी दबाव डालते हैं, आपको अंदाज़ा नहीं कि मैं कितना मजलूम हूँ। अल्लामा साहब के लिए से तो सलामती बावाज़े बुलंद सलवात। कभी अपनी उम्र मुबारक का हवाला देते हैं, बहरहाल मैं छोटा हूँ उनसे, देखिए मैं 74 बरस का हो गया हूँ, माशाल्लाह, देखिए मैं हार्ट का मरीज हूँ, देखिए खुदा जाने अगला साल मैं दर्द कर सकूँ या ना कर सकूँ,
हालांकि इंशाल्लाह मैंने अर्ज़ किया आप हजरात की दुआएं काम आएंगी, मौला करम फरमाएंगे, अभी वो बरसों मुहर्रम करेंगे इंशाल्लाह और आप सब सलामत रहेंगे इंशाल्लाह। अब वो रात में जब मजलिस पढ़ के वापस आया उस वक्त फिर सुबह नमाज सुबह के बाद और यहाँ मिंबर तक आने तक देखिए वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, देखिए वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, वो लाख कहें वक्त की पाबंदी नहीं है मगर मैं जानता हूँ वक्त की पाबंदी है। आखिर हम मजबूर हैं, मोहताज हैं, हम महदूद हैं, हम ज़मानी वजूद रखते हैं और हम ज़माने के तकाज़ों को नज़रअंदाज नहीं कर सकते, ये हमारी मजबूरी है। हमें वक्त के तकाज़ों का एहतराम करना चाहिए। वो हस्तियाँ और हैं जिनके लिए वक्त सिमट आता है, वो हस्तियाँ हैं जिनके लिए वक्त सिमट आता है। और क्यों सिमट आता है? वो हस्तियाँ हैं जिनके लिए वक्त सिमट आता है, वो हस्तियाँ हैं जिनके लिए वक्त के एक लम्हे में इतनी बरकत और वसअत पैदा हो जाती है कि अज़ल ताबद उसमें समोया जा सकता है। कभी वक्त सिमट आता है, कभी वक्त फैल जाता है, कभी सूरज पलट आता है, कभी सूरज ठहर जाता है, कभी जान दो टुकड़े हो जाता है, कभी दरख्त चलने लगता है, कभी हैवान बोलने लगता है, कभी पत्थर कलमा पढ़ने लगता है। वो हस्तियाँ हैं बस अब तवज्जो बरकरार रखिएगा, वो है ज़ाते अल्हय्युल क़य्यूम जहाँ तदरीज व इर्तिका नहीं है, वो है एक हाल पर है, जैसा था वैसा ही है वैसा ही रहेगा। तमाम कमालात उसकी ज़ात पाक में जमा थे, तमाम कमालात उसकी ज़ात में जमा हैं, तमाम कमालात उसकी ज़ात में जमा रहेंगे। उसकी ज़ात पाक में तगैर नहीं है, हलूल नहीं है, जवाल नहीं है, इर्तका नहीं है। उसकी ज़ात में जुमूद नहीं है, सबात है। इन हकायक को समझा कैसे जाए? आखिर कोई राह तो होनी चाहिए। उसने हमें मुकल्लफ भी किया कि हमारी मारिफत हासिल करो, है वो ऐसा कि मारिफत हासिल हो नहीं सकती। सबसे बड़ी आजमाइश तो इंसान की ये है, तवज्जो है। एक तरफ वो भी आजमाइश है जिसका हवाला बराबर देते हैं लोग कि दरमियाने दरिया तख्त बंदम कर दई बाजमी गोई के दामन तरमकुन होशियार बाश। आपने बीचों बीच दरिया के बीचों बीच हमें ला के खड़ा कर दिया और कहा कि देखना ख्याल रखना दामन तर न होने पाए। ये शिकवा करते हैं ना कि दुनिया में भेज दिया और कहा दुनिया से दूर रहना, दुनिया में भेजा और कहा दुनिया से दूर रहना। अमलन ये सबसे बड़ी आजमाइश है, ये भी आजमाइश है और इंसान की आजमाइश है। इंसान बनाया ही गया है आजमाइशों के लिए, जो आजमाइशों से घबराए वो इंसान नहीं है। इंसान आजमाइशों के लिए बनाया गया, इल्मी आजमाइशें, फिक्री आजमाइशें, अमली आजमाइशें। एक अमली आजमाइश यही है कि दुनिया में भेजा गया और कहा गया देखो दुनिया के असीर न हो जाना। जो लोग ज़रा सा एक ज़रा सा बाल बराबर फ़र्क है, इधर नज़र चली जाए तो कुछ और कैफियत होती है, उधर नज़र चली जाए तो कुछ और कैफियत होती है। अगर ये सोचें कि दुनिया में भेजा गया और कहा गया कि देखो दुनिया से किनारा कश रहना, तो महसूस होता है कि वाकई बड़ी आजमाइश है। और अगर ये समझ लिया जाए कि दुनिया में भेजा गया और ये कहा गया कि देखो
इस बात का ख्याल रखना कि तुम दुनिया को तस्खीर करना, दुनिया तुम्हें तस्खीर ना कर ले। बस बात बहुत वाज़े हो जाएगी। आजमाइश ये भी है और असल में यही आजमाइश है, यही आजमाइश है, दुनिया तुम्हें तस्खीर ना कर ले, तुम दुनिया के असीर ना हो, तुम दुनिया की ठोकरों में ना रहो, दुनिया तुम्हारी ठोकरों में रहे। अपना वो एजाज बरकरार रखो, अपनी वो हैसियत बरकरार रखो। ए मुहर्रम की मजलिसों से ये शऊर और ये हिम्मत, ये हौसला लेकर जाइएगा और वो जुमला याद रखिएगा कि ये ज़िक्र मज़लूम आगाज़ साल में सन हिजरी के इब्तिदा में ये ज़िक्र मासूमीन का ये इसलिए नहीं है कि गुज़श्ता बरस के गुनाहों का कफ़ारा बन जाए, ये इसलिए है कि आइंदा पूरे साल ताअत खुदा का हौसला मिल जाए। ये जुमला याद रहेगा ना, ये समझ के ज़िक्र मज़लूम और ज़िक्र मासूम ना करें कि साल भर जो गुनाह किए हैं ये उसका कफ़ारा है, ये ज़ौक़ की पस्ती है, ये मासूम के ज़िक्र के साथ बेअदबी है। अदब का तकाज़ा ये है, ज़ौक़ की बुलंदी का तकाज़ा ये है कि इस ज़िक्र को ताअत हक़ के लिए एक हिम्मत और हौसले का सरचश्मा करार दिया जाए। सुभानअल्लाह जी, सुभानअल्लाह। तो ये शऊर लेके जाएं कि आपको इस दुनिया में भेजा गया किस लिए, कि आप दुनिया तस्खीर करें, दुनिया आपको तस्खीर ना कर ले। खुद ये जुमला मुकम्मल एक दर्स है। अमलन ये आजमाइश इल्मी एतबार से क्या आजमाइश, वो ज़ात समझ में आने वाली है नहीं और मुकल्लफ किया गया कि हमें समझो। हमें समझो, हमें जानो, हमें पहचानो, हमारी मारिफत हासिल करो और फिर हमारी इताअत करो। देखो बे मारिफत के इताअत न करना, बे इल्म और बे मारिफत की इताअत की कोई अर्जिश नहीं है, कोई कीमत नहीं है। आलिम की एक साथ की फिक्र, नादान और जाहिल इबादत गुजार की 70 साल की इबादत पर ज़्यादा कदर व कीमत रखती है, उस पर भारी है। ये सब हदीथ का मज़मून है, हदीथ सही का मज़मून है। तो ये कितनी बड़ी आजमाइश है, जैसे अमली वो आजमाइश कि दुनिया में रहते हुए दुनिया के असीर न होने पाएँ, वैसे ही इल्मी सतह पर, रूहानी सतह पर, फिक्री सतह पर, अक्ली सतह पर ये एक बड़ी आजमाइश है कि एक नामुतनाही को समझने की कोशिश की जाए। अच्छा, जब मज़हब कहता है, थोड़ी देर के लिए ज़रा सा गौर फरमाएं हमारे दानिशवर साहिबान, मज़हब कहता है अल्लाह को समझने की कोशिश करो, अल्लाह नामुतनाही है लेकिन फिर भी उसकी मारिफत हासिल करने की कोशिश करो, तो ये इस बात का मजाक उड़ाते हैं और ख़ुद कहते हैं, ख़ुद अमलन क्या कोशिश कर रहे हैं, कायनात नामुतनाही है और उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अरे ये कायनात नामुतनाही है, इसको समझने की कोशिश कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, थक हार के बैठ तो नहीं गए। जैसे इस मादी कायनात को समझने के लिए कोशिशें जारी हैं, ऐसे ही जब ये फैज़ जो आपके सामने आए इसको समझने की कोशिश हो रही है, तो जो सरचश्मा है इस फैज़ का उसकी मारिफत भी हासिल करने की कोशिश जारी रहनी चाहिए। कायनात की हकीकतों को समझने के लिए कैसे कोशिशें करते हैं, साइंसी तरीका क्या है, इस्तिक्रा, इंडक्टिव मेथडोलॉजी, इंडक्शन, इंडक्टिव लॉजिक, इस्तिक्रा। आप इसी ज़मीन के ज़र्रे, इसी ज़मीन के एलिमेंट्स, इसी आसपास की फ़ज़ा का तज़िया तजर्बा करते रहते हैं तरह तरह से, और उसके बाद
कायनात के बारे में उसूल वज़ा करते रहते हैं, ठीक है ना। जहन का साँचा ऐसे ही बना है, जहन का साँचा ऐसे ही बना है कि हम इस कायनाती अनासिर को, कौनियाती अनासिर को अपने मुतालिए का मौजू करार देते हैं और उसके बाद नतायज अक्स करते हैं और आगे बढ़ते चले जाते हैं। यहाँ जो फोर्सेस कार फरमा हैं उन फोर्सेस पे रिसर्च हो रही है, यहाँ जो एलिमेंट्स हैं उनकी उन एलिमेंट्स पे रिसर्च हो रही है, जो उसूल कार फरमा हैं यहाँ, जो कवानीन कार फरमा हैं यहाँ, उन कवानीन और उसूल पर मुसलसल तहकीक हो रही है। एक कानून टूटता है, दूसरा वजूद में आता है, दूसरा टूटता है, तीसरा वजूद में आता है, लेकिन फिर भी कायनात को समझने की कोशिश जारी है। एक बात कही गई और मुसलसल कही जाती है कि इस कायनात में हर शय अपनी जगह पर अपने बिसाते वजूद के मुताबिक, अपनी हैसियत के मुताबिक खालिक कायनात पर दलील की हैसियत भी रखती है। हर शय दलील की हैसियत रखती है, कम से कम एक दलील तो होती ही है और एक से ज्यादा भी हो सकती है। वो मशहूर शेर अरबी का, वफी कुल शैइन लहू आयतुन तदुल्लु अला अन्नहु वाहिदु, हर शय में एक आयत है, एक निशानी है, एक इशारा है, एक दलील है, एक बुरहान है, हर शय में कम से कम एक। क्या कि वो ज़ात पाक है, वो वाहिद, वो अहद, वो समद वजूद रखता है, वो है। हर शय में दलील है, कम से कम एक दलील तो है ही, एक से ज्यादा भी हो सकती है। जब इस्तिक्राई ज़हन इस नुक्ते नज़र से सोचने लगे कि हमें कायनात में मौजूद तमाम अशिया का मुतालआ करना है और देखना है कि खालिक़े कायनात में क्या औसाफ़ हो सकते हैं, तो फिर हर हर शय पे नज़र डालिए, जहाँ जो कमाल नज़र आए समझिए ये कमाल उसका अता करदा है। तवज्जो है, उसका कमाल, इसमें जो भी कमाल है उस ज़ात का अता करदा कमाल है। अब दस्त अदब जोड़ के एक जुमला कह रहा हूँ, बहुत सी बहसें इस एक जुमले से हल हो सकती हैं। जब हम नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल बयान करते हैं, उनके कमालात बयान करते हैं, उनके मुअज़ज़ात बयान करते हैं, दूसरे अंबिया के कमालात और मुअज़ज़ात बयान करते हैं, औलियाउल्लाह के कमालात और मुअज़ज़ात बयान करते हैं, आइम्मा हक़ के कमालात और मुअज़ज़ात बयान करते हैं, तो फौरन ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि गुलू कर रहे हैं, ये नबी को उलूहियत के दर्जे पर ले जा रहे हैं, ये इमाम को उलूहियत के दर्जे पर ले जा रहे हैं। उलूहियत के दर्जे पर ले जाने का इल्ज़ाम लगाने वाले, ये बताएं क्या आपने उलूहियत के दर्जे को समझ लिया है? कमालात उलूहियत का इहाता कर लिया है? हम कह रहे हैं ये नबी हैं, हम कह रहे हैं ये मखलूक हैं, हम कह रहे हैं ये उसके बनाए हुए इमाम हैं, इनमें जब ये कमाल है तो उसमें क्या कमाल होगा? जहां जरा सी फजीलत बयान हुई कहीं शिर्क हो गया, इन्होंने अल्लाह बना दिया, जैसे वो अल्लाह को बिल्कुल पहचानते हैं और अल्लाह की लंबाई चौड़ाई सब नपी हुई है। अल्लाह का अर्श नपा हुआ है, अल्लाह की कुर्सी नपी हुई है, कितनी लंबी है, कितनी चौड़ी है, कितनी ऊंची है, कितनी मजबूत है, किस लकड़ी से बनी है, किस फौलाद की कीलें हैं उसमें, सब आपके इल्म में है। आप अल्लाह को बिल्कुल जानते हैं, इसलिए जहाँ हमने किसी की फजीलत बयान की आपने कहा इन्होंने अल्लाह बना दिया। आपको अल्लाह के कमालात का अंदाज़ा भी है? वो अल्लाह वो है जिसने इस मोहम्मद को पैदा किया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
پر پرخلوص سلوات وہ حی و قیوم جو تمام کمالات کا جامع تھا, تمام کمالات کا جامع ہے, تمام کمالات کا جامع رہے گا, جس پر زوال نہیں ہے, جس کے لیے ارتقاء نہیں ہے, جس کے لیے جمود نہیں ہے, ثبات ہے, جس کی کرسی احاطہ کیے ہوئے ہے. کس چیز کا احاطہ؟ سماوات والارض, آسمانوں اور زمین کا احاطہ کیے ہوئے ہے. وہ اللہ, وہ اللہ خالق ہے اس کا جسے محمد کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہ بتائیے کہ اس اللہ کی نشانی ہر چیز تو بن سکتی ہے. صحرا کے ذرے, بسم اللہ, ریت کے ذرے اللہ کے وجود پہ نشانی ہیں. اس پہ کسی کی زمین پر کوئی شکن نمودار نہیں ہوتی. سمندر کے قطرے اللہ کے وجود کی نشانی ہیں, اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے. ہر وجود اپنی جگہ اللہ کے وجود پر ایک نشانی ہے, اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہوتا. اور جب ہم کہتے ہیں کہ سب سے بڑی نشانی کون ہے, اس پر بھی تو غور کیجئے. سب سے بڑی نشانی کون ہے؟ آخر ان نشانیوں میں کچھ درجہ بندی ہے؟ آپ جناب والا مفتی شرک اور فقیہ کفر اور علامہ بدعات, آپ سے میرا سوال ہے, آپ سے میرا آپ سے میرا سوال ہے, یہ بتائیے آپ کی شخصیت, آپ کی شخصیت اور یہ جو ہماری جوتی کے تلے میں خاک کے ریزے لگے ہوئے ہیں برابر ہیں؟ برابر ہے؟ یہ خاک کے ذرے, یہ خاک کے ذرے جو ہماری جوتی میں لگے ہوئے ہیں اور آپ مسند افتا پر ہیں, علامہ ہیں, وغیرہ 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 کیا کیا کچھ ہیں, یہ تو آپ ہی جانتے ہوں گے. آپ برابر ہیں؟ بالکل. معلوم ہوگا کہ ذرا میں کیا عرض کروں کہ کیا سلوک ہوگا میرے ساتھ. وہ اپنے حاشیوں سے کہیں گے جائیے انہیں سمجھائیے کہ میری حیثیت کیا ہے, کیا انہوں نے توہین کی میری, میں کیا ذرات کے برابر ہوں, میں خاک کے برابر ہوں, میں عالم ہوں, میں فقیہ ہوں, بسم اللہ, میں مفتی ہوں, میں علامہ ہوں. اچھا, آپ اور یہ خاک کا ذرہ برابر نہیں ہے, آپ اور مصطفیٰ برابر ہیں. عقیدہ ہے کہ آپ اور ذات گرامی مصطفیٰ برابر ہیں, تو خدا کی قسم آپ میری جوتی کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں. مصطفیٰ, مصطفیٰ, نور حق, نور اول, خلق اول, عقل اول.
मुस्तफ़ा तयीन अव्वल, मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आपके जैसे थे। एक जर्रा आपके बराबर नहीं है। आप क्या परवाज है माशाल्लाह। ये परवाज सिरात के उस पार जा नहीं पाएगी। और मालूम है सिरात के नीचे क्या है? जहन्नम के भड़कते हुए शोले। जहन्नम के भड़कते हुए सिरात के उस पार अगर जाना हो तो कोई और परवाज चाहिए। अब जबान यहाँ तक आ गई, बे अख्तियार में कोई इरादतन थोड़ी है, बे अख्तियार सिरात के उस पार कौन जाएगा? अगर ये जानना हो तो हदीस की किताबें पढ़िए। हमारी हदीस की किताबें नहीं, हमारी हदीस की किताबें नहीं, आप अपनी किताबें भी तो अमानतदारी से पढ़ें। अपनी किताबें भी तो दयानतदारी से पढ़ें। चैलेंज कर रहा हूँ, मुसलमानों को गुमराह ना करें। अपनी किताबें अमानतदारी से पढ़ें, दयानतदारी से पढ़ें। तर्जमा करें तो सही करें, सही हदीस को सही कहें, झूठी हदीस को झूठी कहें। हमें ये जहमत ना दें, हमें ये तकलीफ ना दें कि हम बताएं झूठी हदीस कौन सी है। बेहतर ये है, शराफत का तकाजा ये, खुद कबूल कर लें ये झूठी हदीस है, ये सच्ची हदीस है जो मुहक्किकीन ने किया है। मुहक्किकीन आलम इस्लाम ने, मुहक्किकीन आलम इस्लाम ने, उलमाए इस्लाम में से मुहक्किकीन हैं जिन्होंने तहकीक करके एतराफ़ किया ये हदीस सही है, यह हदीस मोतबर है, यह हदीस जाली और झूठी है। जो सही हदीसें मोतबर हदीसें हैं उनमें से एक हदीस ये है कि एक जलीलुल कद्र शख्सियत ने कहा, दुनियावी एतबार से जलीलुल कद्र जिसे सब मानते हैं दुनियावी एतबार से, कि कोई सिरात पर से गुजर नहीं सकता जब तक कि अली उसे गुजरने का जवाज ना दें। जब तक के अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब लिख कर न दें वो सरात से गुजर नहीं सकेगा रोज़े महशर। ये हदीस मुसलमानों की किताब में है, इसलिए ऐसी परवाज ना करें कि सरात पार न कर पाए। ऐसी परवाज ना करें। नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे एक मामूली बशर समझना और अपने जैसा समझना हमारा लहजा तल्ख हो जाता है, आवाज़ तेज़ हो जाती है, आवाज़ फट जाती है, सुनने वालों को अच्छा नहीं लगता होगा, लेकिन ये आवाज़ फट जाती है इसलिए कि फटे हुए दिल से निकलती है। ये जो दिल और जिगर
चाक चाक है ना, बड़ा जब्त करना पड़ता है, बहुत जब्त करना पड़ता है। जो गुस्ताखियां मुसलमान मुसलसल मुसलमान रसूल की शान में कर रहे हैं, गैर मुस्लिम की बात नहीं कर रहा हूँ, गैर मुस्लिमीन की बात नहीं कर रहा हूँ, इस्लाम का कलिमा पढ़ने वाले और मुसलमानों के दरमियान ज़िंदगी बसर करने वाले जो रसूल की शान में गुस्ताखियाँ करते हैं और रसूल की इहानत के मुर्तकिब होते हैं, अहले बैत रसूल के शान में इहानत करते हैं, अस्हाब रसूल की शान में इहानत करते हैं। 1400 बरस गुजर गए और हुजर इब्न अदी जैसे सहाबी की नफ्श कब्र करते हैं, मगर ये सहाबी की तौहीन नहीं है, ये सहाबी की तौहीन नहीं है, जलीलुल कदर सहाबी। कहीं कोई मेयार पर, किसी मेयार पर तो कायम रहिए। बहरहाल गुफ्तगू समेट रहा हूँ, वक्त तेज़ी से गुजर रहा है, मगर बुनियादी सवाल जो मैंने इस वक्त आपके सामने कायम किया वो ये कि वो ज़ात हक अल हय्युल क़य्यूम वो हमेशा से तमाम कमालात पर फायज़ थी, तमाम कमालात पर फायज़ है, तमाम कमालात पर फायज़ रहेगी, वही क़य्यूम है, उसके अलावा कोई क़य्यूम नहीं है, ज़ाते खालिक में तदरीजो इर्तिका नहीं है, सबात है, वो ज़ात सरमदी है, वो ज़ात समद है, इर्तिका मखलूकात के लिए है। बस अब जाहिर सी बात है कि बहुत सी चीज़ें आपकी ज़हानतों पे छोड़कर आगे बढ़ना पड़ता है, चूँकि हर शय में कोई ना कोई आयत है उसकी, इसलिए जो उसके बुनियादी कमालात हैं उसकी भी उसने निशानियाँ रखी हैं मखलूकात में। मसलन वो इल्म रखता है, उसके इल्म की शान क्या है, उसके इल्म की शान क्या है कि जो वाक़यात होने वाले हैं उन सब का वो इल्म रखता है। कोई मुसलमान मुनकिर है इसका? नहीं। कोई मुसलमान इसका मुनकिर नहीं हो सकता, लेकिन हैं कुछ जो इनकार भी करते हैं और ख़ुद को मुसलमान भी कहते हैं। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने अपनी सिफत इल्म पर, इस वस्फ इल्म पर, सिफत इल्म पर क़ुरान मजीद में बेशुमार आयात हैं, बेशुमार आयात, हर एतबार से इल्म इलाही को साबित किया गया है। जुज़ियात का इल्म, महसूसात का इल्म, माकूलात का इल्म, माजी का इल्म, मुस्तकबिल का इल्म, हर तरह का इल्म ज़ात हक़ सुबहानहु व तआला को है। ख़ुद इस आयतुल कुर्सी में बयान है, इसी आयतुल कुर्सी में उसका इल्म का बयान है या नहीं? यालमो मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम, इल्म हक़ का बयान है। अब इस इल्म हक़ के बयान को तमाम कुरान में जहाँ जहाँ इल्म इलाही का बयान है सब समेटते चले जाइए, एक इंसाइक्लोपीडिया बन जाएगी, ठीक है ना, एक दायरतुल मारिफ वजूद में आ जाएगी सिर्फ मौज़ू इल्म इलाही पर। अल्लाह को हर शय का इल्म है। हमसे कहा गया अल्लाह पर यकीन करो, ईमान लाओ, अल्लाह की मारिफत हासिल करो, अल्लाह को हर शय का इल्म है। हमारी समझ में कैसे आए कि उसे हर शय का इल्म है? और जब तक समझ में ना आएगा कुछ तो समझ में आए, कुछ भी समझ में आए तो हम पूरी हकीकत पे ईमान ले आएंगे, कुछ भी समझ में नहीं आएगा तो फिर ईमान कायम नहीं हो पाएगा, इंसान की मजबूरी है। कुछ भी समझ में आए, कोई एक निशानी मिल जाए तो फिर उसकी सिफत समझ में आ जाएगी। वो बार बार कहता है हमें अव्वल व आखिर हर शय का इल्म है। अब कोई ना कोई इस कायनात में ऐसा होना चाहिए, ये तौहीद की ज़रूरत है, तालीम तौहीद का तकाजा है, ये दावत तौहीद के लिए ज़रूरी है कि कोई ऐसी भी निशानी खुदा की हो जो
गुज़श्ता और आइंदा का इल्म के इल्म का इजहार करके कहे, जब मुझे इल्म है तो मेरा खुदा कैसा होगा। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अना मदीनतुल इल्म, मैं इल्म का शहर हूं। शहर इसलिए कहा कि शहर में इहाता होता है, शहर में जामियत होती है। मैं हूं इल्म का शहर। अदब मा अल्लाह ये है, अदब मा अल्लाह ये है कि अपने को शहर कहा। शहर ही तो कहा, इतनी सी फजीलत बर्दाश्त नहीं है कि मैं इल्म का शहर हूं। और शहर के मुकाबले में, बज़ाहिर शहर के मुकाबले में दरवाज़ा तो छोटा ही होता है ना, ये आपके लिए कह रहा हूँ, हकीकत कुछ और है। लेकिन अब हुजूर ने फरमाया कि मैंने अली की फजीलतें अली के दुश्मनों के बिना पर खुल के बयान नहीं की। खुल के बयान न करने का अंदाज़ यह है कि बाब इल्म कहा। मैं खुद को कहाँ खोल के बयान किया, तो मैं शहर इल्म हूँ। ये अली इल्म का दरवाज़ा है। और इस दरवाज़े की शान क्या है कि ये मिंबर पे आके कहता है, सलूनी सलूनी कबल अन तफ़्क़िदूनी, मुझसे पूछो जो पूछना चाहो, जो पूछना चाहो, कोई तहदीद नहीं। मुझसे सिर्फ फ़िक्ह के सवालात पूछना, फ़लसफ़े के ना पूछना, ये नहीं कहा। मुझसे अकीदे के सवालात पूछना, शरीयत के ना पूछना, ये नहीं कहा। मुझसे दीन के सवालात पूछना, तारीख के ना पूछना, ये नहीं कहा। जो चाहो पूछो, अपना हसब पूछो, नसब पूछो। चाहो, जो पूछना चाहो, जमीन से आसमान तक के हकायक सब बता सकता हूं, बल्कि आसमान के रास्तों से मैं ज्यादा वाकिफ हूं। अरे जिब्राइल आते जाते थे अली के लिए तो कहा नहीं जाता, आते जाते थे। अली ने कहा कैसे कि आसमानों के रास्ते से मैं ज्यादा वाकिफ हूं। फरिश्ते आते जाते हैं, जिब्राइल अलैहिस्सलाम आते जाते हैं, फरिश्ते बराबर आते जाते हैं, लेकिन ये साबित इरशादात में से है। और अगर इस इरशाद में कोई तारीज का पहलू होता तो अली के मुकाबले में खड़े होके लोग कहते कि आप क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं। दोस्त दुश्मन सब ने नकल किया कि अली के अलावा किसी को ये फजीलत नहीं थी कि उन्होंने सलूनी कहा। दुश्मन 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 भी कहते हैं, दोस्त भी कहते हैं, अली ने ये कहा। ये भी कोई नहीं कहता कि साहब आप यूं ही कहते हैं कि सलूनी सलूनी कहा, कभी नहीं कहा, ये कोई नहीं कहता ना, ये कोई नहीं आज तक पैदा हुआ कहने वाला कि जनाब ये फजीलत साबित नहीं आए। अली इब्ने अबी तालिब इतने बड़े आलिम नहीं थे, उन्होंने कभी नहीं कहा सलूनी सलूनी। आप कहते हैं कि उन्होंने ये कहा, उन्होंने नहीं कहा, ये नहीं है। दोस्त दुश्मन सब लिखते हैं तारीखों में, तज़किरों में, हदीस की किताबों में, और इस वजाहत के साथ लिखते हैं कि अली इब्ने अबी तालिब के अलावा अस्हाबे पैगंबर में कोई दूसरा नहीं था जिसने सलूनी का दावा किया हो। और साथ में यह भी लिखने वालों ने लिखा, और अगर किसी ने दावा किया तो रुसवा हुआ। अली थे, दावा किया
और सुरखरु रहे, सरफराज रहे, जिसने जो सवाल किया जवाब दिया। यहाँ ठहर के एक जुमला कहूँ। देखिए मौलाए कायनात की फजीलत हम लोग बहुत बयान करते हैं, बराबर बयान करते हैं, इसलिए बयान करते हैं कि लोग इनकार करते हैं। अगर झूठा अपना झूठ बोलने से नहीं शर्माता तो सच्चे को सच दोहराने में शर्माना नहीं चाहिए। झूठा झूठ बोलने से थकता नहीं तो सच्चा सच बोलने से थक क्यों जाए। सच तो हक है, सच तो ताकत है, झूठ बातिल है। हम दोहराते रहेंगे, चूंकि इनकार किया जाता है मौला अली की फजीलत का, इसलिए हम दोहराएंगे। मौला अली ने फरमाया सलूनी सलूनी, सिर्फ मौला ने फरमाया। दुनिया का एतराफ़ है कि मौला ने फरमाया, और मौला के अलावा जब किसी ने मौला की नकल की तो रुसवा हुआ। और ये एक मसले में नहीं है, सुन लीजिए, जिस मसले में भी हो, जिसने अली की जब भी नकल की रुसवा हुआ। लेकिन अब ठहर कर जो मैं अर्ज करना चाह रहा हूं, लोग समझते हैं कि सिर्फ हजरत अली ने सलूनी कहा था और किसी ने नहीं कहा। नहीं, हजरत अली से पहले, दरवाजे से पहले शहर ने कहा। हाँ हाँ है, रिवायतें हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर ने भी मिंबर पर एक मरतबा फरमाया, मुझसे जो पूछना चाहो पूछ लो, यहाँ तक कि मैं तुम्हारे हसब व नसब से भी वाकिफ हूँ। रसूल का इरशाद है। और एक शख्स खड़ा हुआ, उसने कहा या रसूल अल्लाह बताइए मेरे वालिद का नाम क्या है, मैं किसका बेटा हूँ। रसूल ने कहा कि तू जिससे मंसूब है उसी का बेटा है। जब वो घर गया तो उसकी माँ ने कहा क्या तू मुझे रुसवा करना चाहता था, तुझे मेरे किरदार पे शुभा था। कहा नहीं, शुभा नहीं था, ऐसा नहीं था, मैं रुसवा नहीं करना चाहता था। रिवायत पूरी इसी तरह है, मगर मैंने रसूल से पूछा अपने इत्मीनान कल्ब के लिए। एक दो ने सवाल किया था कि कुछ लोगों ने कहा या रसूल्ला आप तो रहमतुल्लिल आलमीन हैं, इसके मानी ये थे कि या रसूल्ला हम तक जब हम तक बात आने से पहले ये खुतबा तमाम कर दीजिए। काबिल इसके कि हमारा नसबनामा खुले, आप तो रहमत आलम है या रसूल। हुजूर खामोश हो गए, मिंबर से उतर आए। ये है, ये मैंने वाकया इसलिए नकल किया, ये रिवायत इसलिए नकल की कि अली से पहले अगर किसी ने सलूनी कहा तो वो रसूल हैं। रसूल के अलावा किसी ने सलूनी नहीं कहा। रसूल के अलावा अगर किसी ने सलूनी कहा तो वो जान रसूल अली है। और तारीख में आगे बढ़िए, एक सलूनी कहने वाला और है, इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातो वसलाम मौजूद है। इमाम ने सलूनी सलूनी इरशाद फरमाया है। और अब मैं अर्ज करूं कि चाहे किसी ने कहा हो या ना कहा हो, ये जो सिलसिला मोहम्मद से मोहम्मद तक है, इनमें से हर एक साहिब मिंबर सलूनी है। हसन भी साहिब मिंबर सलूनी हैं, हुसैन भी साहिब मिंबर सलूनी हैं, अली इब्नुल हुसैन ज़ैनुल आबिदीन भी साहिब मिंबर सलूनी हैं, मोहम्मद बाकर भी साहिब मिंबर सलूनी हैं, जाफर सादिक भी साहिब मिंबर सलूनी हैं, इमाम मूसल काज़िम भी साहिब मिंबर सलूनी हैं, इमाम अली रज़ा भी साहिब मिंबर सलूनी हैं, इमाम मोहम्मद तकी भी साहिब मिंबर सलूनी हैं, इमाम अली नकी भी साहिब मिंबर सलूनी हैं, इमाम हसन अस्करी भी साहिब मिंबर सलूनी हैं, और हम मुंतजिर हैं आखिरी साहिब मिंबर सलूनी के। वाँ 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 वाँ।
सलावात पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद। एक बलंतर सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद। इनमें से हर एक साहिब मिंबर सलूनी है और ये उलूहियत तक पहुंचाना नहीं है। इस सिफत से ये अल्लाह नहीं हो जाएंगे, इस सिफत से ये अल्लाह नहीं हो जाएंगे। ये उस अल्लाह की निशानी है जिसे हर जुज़ियात का इल्म है, जो हो चुके हैं काम उनका भी इल्म, जो होने वाले हैं उनका भी इल्म। उसकी निशानी इनके पास है कि ये कहते हैं कि हमें क़यामत तक के वाक़ियात का इल्म है, ये कहते हैं कि हमें क़यामत तक के वाक़ियात का इल्म है। और तारीख़ी एतबार से तहकीक कीजिए, जब जब इन्होंने कुछ कहा कि देखो ये होने वाला है, ये होगा, वो हुआ या नहीं हुआ? हुआ। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के दलाइल में से, दलाइल नबुवत में से, नबुवत खासा की जब बहस होती है कि हुजूर की नबुवत की क्या दलीलें हैं, यानी नबुवत की बहस दो सतह पे होती है, एक नबुवत आम्मा, एक नबुवत खासा। एक ये साबित की जाती है बात कि अल्लाह और बंदों के दरमियान नबी का वजूद ज़रूरी है, और फिर ये साबित की जाती है बात कि मुहम्मद इब्न अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी थे, ईसा अलैहिस्सलाम नबी थे, मूसा अलैहिस्सलाम नबी थे, फिर इनकी नबुवतों की दलीलें पेश की जाती हैं। हमारे पैगंबर खत्मी मर्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की नबुवत की जो दलीलें पेश की जाती हैं उनमें एक ये भी है कि आपने आइंदा होने वाले बहुत से वाकयात बयान किए जो सच साबित हुए। जाहिर है अल्लाह सुबहानहु व तआला ने दिया था इल्म, तो हम कब कहते हैं ये किसी गैरुल्लाह से लेके आए? जो कुछ है मुहम्मद के पास सब अल्लाह का दिया है, जो कुछ है अली के पास सब अल्लाह का दिया है, अल्लाह का दिया है, तुम हसद क्यों करते हो? अल्लाह का दिया है ये, अपने वजूद से, अपने सिफात से, अपने कमालात से, कमालात हक की निशानी है, दलील है। और जिस तरह इल्म, इल्म हक हमेशा से दरजे कमाल पर है, यानी इल्म हक में कमी और बेशी आने वाली नहीं है, यानी कि तजर्बों से अल्लाह का इल्म बढ़ता है, एक्सपेरिमेंट्स के नतीजे में अल्लाह सुबहानहु व तआला के इल्म में इजाफा होता है, ऐसा नहीं है। अब हम तमाम इंसानों को देखें, हर इंसान का इल्म तजर्बे से बढ़ता है, लेकिन कोई तो ऐसा हो, कहीं तो ऐसा एक मिसाल तो मिले। अगर एक भी मिसाल मिल गई ऐसी कि जिसके इल्म का इन्हिसार तजर्बे पर ना हो, तो बात समझ में आएगी। ये एक तन्हा मिसाल, ये तन्हा मिसाल काफी होगी जात हक को समझने के लिए, जहन को उस जात हक तक ले जाने के लिए ये तन्हा मिसाल काफी होगी। कोई एक तो हो जिसका इल्म जैसा आगोश मादर में हो वैसा ही शबाब के आलम में हो, वैसा ही जाहिरी एतबार से बुढ़ापे के ज़माने में हो, वैसा ही आखिर उम्र में हो। अगर इल्म एक दर्जे पर है और तजर्बे से इसमें तब्दीली नहीं आई, और जो बात बचपन में कही थी वही बात में साबित हुई, इसके मानी है कि ये कोई हस्ती है
जो उसकी दलील है, उसकी निशानी है। अच्छा, ऐसा क्यों मुमकिन है कि गहवारे में माँ की गोद में भी बच्चा इल्म रखता हो? कुरान तो कहता है कि तुम माँ के पेट से जाहिल पैदा हुए हो। हर इंसान के लिए कहा कुरान ने कि तुम माँ के पेट से जाहिल पैदा हुए हो। आधा कुरान ना पढ़ा कीजिए। जिस कुरान में ये लिखा है कि इंसानों, जिस कुरान में ये लिखा है कि इंसानों तुम माँ के पेट से जाहिल पैदा किए गए हो, उसी कुरान में ये लिखा है कि अल्लाह ने जब ईसा को पैदा किया तो जाहिल नहीं आलिम पैदा किया। ये एक ही मिसाल दी जाती है, क्यों? या जनाब यहिया के लिए, जनाब यहिया ने क्या फरमाया? कुरान मजीद ने जनाब यहिया के लिए क्या कहा कि हमने उन्हें बचपन में इल्म अता किया, बचपन में इल्म अता किया, साहिब मनसब बनाया, मुत्तकी बनाया, यानी मासूम बनाया। तवज्जो है, ये कुरान ने जनाब ईसा और जनाब यहिया और दूसरे अंबिया के वाकयात में मिसालें क्यों दी? ताकि तुम्हारे सामने इस्तिस्ना का दरवाज़ा खुला रहे। तमाम इंसान माँ के पेट से जाहिल पैदा किए जाते हैं, मगर कुछ ऐसे ज़रूर हैं जो जाहिल पैदा नहीं किए जाते। तवज्जो है, अब जो ऐसे हैं जो जाहिल पैदा नहीं किए जाते, उनको तो अपना जैसा ना कहो। अपना जैसा ना कहना, और अगर तुमने अपना जैसा कहा तो ये कुरान की तकजीब है, और अगर कुरान की तकजीब है तो इसी का नाम कुफ्र है। सलावत पढ़ते मोहम्मद वाले। कुरान को ना झुटलाओ, कुरान की तकजीब ना करो, और ये बता दो अपने मुआशरे पर नज़र ना डालना। तुम्हारे और हमारे मुआशरे में तो ये होता है कि जिसके पास पैसा ज़्यादा हो वो इमाम बना दिया जाता है, या जिसके पास ताकत ज़्यादा हो दुनियावी, जिससे लोग डरते हों उसे इमाम बना दिया जाता है। बल्कि एक उसूल बना लिया है आपने कि अगर कोई डरा धमका के भी इमाम बन जाए तो मान लो कि इमाम है। उसूल है, है उसूल, है उसूल, इसे क्या किया जाए? या आपके ताल्लुकात हमारे ज़्यादा हैं तो ताल्लुकात की बिना पर आगे बढ़ा दिया जाएगा, इमाम बना दिया जाएगा। ज़ाती दोस्तियाँ वगैरह वगैरह, न जाने इमामत के मेयार में क्या क्या कुछ दाखिल है, लेकिन अल्लाह सुबहानहु व तआला से ये बात मुमकिन नहीं है कि वो गैर अफजल को अफजल बना दे, अफजल के दर्जे तक पहुंचा दे, इमामत बख्श दे। और अगर अगर कहीं मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वालेही वसल्लम सैयदुल मुरसलीन खातमुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वालेही वसल्लम को तमाम उलुल आज़म अंबिया के आगे खड़ा किया गया कि आप इमामत करें, तो इसके मानी है कि उनकी ज़ात में बाकी तमाम अंबिया और मुरसलीन की निस्बत से फजीलत ज़्यादा होगी। तो जब आप ईसा को अपने जैसा नहीं कह सकते, यहिया को अपना जैसा नहीं कह सकते, तो मुहम्मद मुस्तफ़ा को किस मुँह से अपना जैसा कहते हैं?
جناب ختمی مرتبہ بحیثیت نبی و امام معراج کے سفر میں، معراج کے سفر میں ایک منزل وہ آتی ہے جہاں تمام انبیاء جمع ہوتے ہیں، نماز ہوتی ہے با جماعت، پیغمبر ختمی مرتبہ تشریف فرمائیں، خود سے آگے نہیں بڑھتے، اللہ سبحانہ و تعالی اپنے نظام قیومیت کے سب سے بڑے پروٹوکول آفیسر کو بھیج دیتا ہے، اس کا اپنا ایک مرتبہ ہے، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنا ایک مرتبہ ہے، ایک دبدبہ ہے، ایک حیثیت ہے، ایک شان ہے، کوئی گستاخی نہ کرے جناب جبرائیل کی شان میں، مگر جو حیثیت ہے بس وہی ہے نا، جناب جبرائیل آگے بڑھتے ہیں، اللہ نے بھیجا ہے یا رسول اللہ آپ آگے بڑھیے، جناب ابراہیم میرے دادا ہیں جد، یہ جناب موسیٰ ہیں، وہ جناب عیسیٰ ہیں، کہا ہاں یہ سب ہیں مگر امامت آپ کریں گے، اب بتائیں مسلمان کہ جب جناب عیسیٰ ہمارے جیسے نہیں ہیں، نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ ہم ماں کے پیٹ سے جاہل پیدا ہوئے، عیسیٰ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتے ہی انہوں نے کیا اعلان کیا، اللہ نے مجھے کتاب عطا کی ہے، مجھے نبی بنا کے بھیجا ہے، میری تائید فرمائی ہے روح القدس سے، تو وہ آپ کے برابر نہیں ہیں، اور ان کی امامت کون کر رہا ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. وقت تمہیدی میں گزر گیا مگر بات معراج تک آ گئی، تو چند جملے تو عرض کرنے ہی پڑیں گے، یہ الحی القیوم کو سمجھنے کے لیے سفر معراج پیغمبر بھی سمجھنا ضروری ہے، جہاں سفر معراج پیغمبر دلیل عظمت پیغمبر ہے، وہیں دلیل عبدیت پیغمبر بھی ہے، اس لیے کہ سفر معراج، سفر معراج ہے، معراج ہے، سفر ہے، معراج ہے، عروج ہے، ارتقا ہے، بہرحال ایک جگہ سے ایک جگہ تک لے جایا گیا، یہ سمجھانے کے لیے کہ یہ بندہ ہے جو لے گیا اس میں تغیر نہیں ہے، جو گیا اس میں تغیر ہے، توجہ ہے، وہ الحی القیوم ہے، اس میں تمام کمالات پہلے سے ہیں، ہمیشہ سے ہیں اور ہمیشہ رہیں گے، وہ القیوم ہے، اس کے ہاں ارتقا نہیں ہے، یہ نہیں کہ وہ پہلے بسیط سطح پر تھا اور پھر کمال کے درجے تک پہنچا، لیکن یہ مصطفیٰ میرا مخلوق ہے، اسے میں نے بنایا ہے، مصطفیٰ کو میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے، مصطفیٰ نور اول ہے، خلق اول ہے، اور عبدیت کے اس درجے پر فائز ہے کہ جس کی عبدیت پر معبود ناز کرتا ہے، مضمون بہت بڑا ہے، اور میں کیا کروں، آپ سب سے شرمندہ ہوں، آخر طاقت جسم کی ساتھ چھوڑ دیتی ہے، ایک صلوات پڑھ دیں محمد، دیکھیے معراج کے بارے میں اس عشرے کے ابتدائی میں پہلی اور دوسری تقریر میں بھی اشارات آ گئے تھے، معراج کا مضمون اتنا اہم ہے، حقیقت معراج اتنی اہم ہے، اور اس میں اتنی نشانیاں، اتنے آیات، اتنے دلائل، اتنے مطالب ہیں الہیاتی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی معرفت کے سے تعلق رکھنے والے مسائل، اور جناب ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کے مراتب اور کمالات اور ان کی شان کو سامنے لانے والے معاملات اور مسائل، اور اس کے بعد
جو سلسلہ ہدایت باقی رہنا ہے اس کے تعلق سے. اس لیے معراج کا موضوع اور مضمون بہت اہم ہے, اور اس پر مجھے خیال آتا ہے کہ کم سے کم 20-22 تقریریں تو معراج پر کر چکا ہوں, لیکن ابھی تک معراج کا مضمون مکمل نہیں ہو سکا, اور وہ ہو بھی نہیں سکتا, لیکن جتنا ہو سکتا تھا وہ بھی نہیں ہو سکا. معراج مصطفیٰ آغاز سے اور نقطۂ کمال تک ہر مقام پر غور طلب ہے, آیات ہیں, نشانیاں ہیں. لیکن قبل اس کے کہ بالکل دامن وقت تنگ ہو جائے, اور دامن وقت تو شاید تنگ نہ ہو لیکن ہماری طاقت بالکل ساتھ چھوڑ دے, اس سے پہلے میں چند مطالب تیزی سے عرض کر دوں آپ کے سامنے. یہ بتائیں, ساری جزئیات چھوڑ رہا ہوں, بنیادی بات یہ ہے کہ حق سبحانہ و تعالیٰ نے حضور کو بلایا. اہمیت اس کی یہ ہے کہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سرکار صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ جو معراج جسمانی ہے پیغمبر کا انکار کرے وہ کافر ہے, کفر ہے, یہ کفر ہے, تکذیب قرآن ہے. قرآن کیا کہتا ہے؟ پیغمبر نے تھوڑی دعویٰ کیا ہے کہ میں گیا, اور اگر وہ بھی دعویٰ کرتے تو مجال تھی کسی میں کہ اشکال کرتا؟ اگر حضور فرماتے کہ میں معراج پر گیا تو کسی کو اعتراض کی گنجائش تھی سوائے کافروں کے؟ سوائے کافروں اور مشرکوں کے کسی مسلم کی مجال ہے پیغمبر فرمائے کہ میں گیا اور وہ شک کرے, شبہ کرے, تعمل کرے, تردد کرے, انکار کرے؟ پیغمبر کہیں میں گیا, پیغمبر کہیں میں گیا اور وہ اس کا ترجمہ کرے کہ پیغمبر نے خواب دیکھا؟ اس سادگی پہ کون نہ مر جائے اے خدا. اور یہاں مسئلہ اور ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہا ہے ناز کر کے, فخر کر کے. اب فخر و ناز یہ ہمارے لیے الفاظ ہیں, فخر کا کلمہ نہ استعمال کیجئے, ناز کا کلمہ نہ استعمال کیجئے, مگر اس اسلوب کو کیا کہیے گا؟ فرما رہا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ, پاک ہے وہ ذات, منزہ ہے وہ ذات, بلند و بالا ہے وہ ذات. اس کے کیا معنی ہیں؟ اس طرح جو گفتگو شروع ہو رہی ہے اس کے معنی کہ ہم اپنی ادبیات میں اس کو کیا نام دے سکتے ہیں؟ یہی تو کہہ سکتے ہیں کہ وہ ناز فرما رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ پاک ہے, منزہ ہے, بلند و بالا ہے وہ ذات, سبحان الذی اسرا بعبدہ, جو اپنے عبد کو, اپنے بندے کو راتوں رات لے گئی. وہ کہہ رہا ہے میں لے گیا, مسلمان کہہ رہا ہے محمد نے خواب دیکھا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. جب لے جانے ہی پر بات سمجھ میں نہیں آتی تو جب وہاں پہنچ کر گفتگو ہوئی ہوگی تو اس گفتگو کی شان کیا سمجھ میں آئے گی؟ کس کے سامنے کیا پڑھیے کیا نہ پڑھیے, کیا بیان کیجئے کیا بیان نہ کیجئے, توجہ ہے؟ ظرف لوگوں کے کتنے اتھلے ہیں, لوگ کتنے اوچھے ہیں. ایسے لوگوں کو اوچھا کہنے پر یہ لفظ اوچھا میرے خلاف توہین کا مقدمہ قائم کر سکتا ہے.
कैसे रकीक लोग हैं, कैसे जलील लोग हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे मालूम है दोनों तरह से जान छूटेगी नहीं, जब मैं बहुत बहुत मोटे मोटे अल्फाज इस्तेमाल करता हूँ उस पर भी एतराज़ होता है। अब ये भी होगा, देखिए अभी मिंबर से जलील भी कहने लगे, रकीक भी कहने लगे, ओछा भी कहने लगे, इस पर भी एतराज़ होगा। तो आपका, आपकी आदत है एतराज़ करना, आप करते रहिए, हमारी आदत है एतराज़ बर्दाश्त कर लेना, हम बर्दाश्त करते रहेंगे। मगर जो लोग दुश्मन पैगंबर हों उनके लिए क्या कहा जाए कुछ समझ में नहीं आता। हद तो ये है, जो दुश्मन खुदा है, जो दुश्मन पैगंबर है, जो दुश्मन मुस्तफ़ा है, उसके लिए जब हम कुरानी लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तब भी एतराज़ होता है। कुरान ने लान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, हम कुरानी लफ्ज़ इस्तेमाल करें तो भी बर्दाश्त नहीं है, फिर कौन सी डिक्शनरी ला कर गुफ्तगू करें। मुस्तफ़ा, शान मुस्तफ़ा, मेराज मुस्तफ़ा, यहीं से इख्तिलाफ। अल्लाह कह रहा है मैं ले गया, और मुसलमान कह रहा है रसूल ने ख्वाब देखा। खुदा की कसम, यानी ये सराहत, सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही, क्या कहना उस परवरदिगार का जो अपने बंदे को ले गया। याद रखिएगा जुमला, जब ये पहला, पूरी मेराज तो हो ही नहीं सकती, वक्त ख़त्म हो चुका है, दो जुमला कहूँगा और बाब मसाइब में गुफ्तगू दाखिल हो जाएगी। हमें मालूम है आज 9 मुहर्रम है, आप सब तड़प रहे हैं गिरिया करने के लिए, मातम करने के लिए, उम्र कोता है गम हुसैन के लिए। लेकिन अभी ज़रा जब्त कर लें, ज़रा जब्त कर लें, पहला ही मरहला। अल्लाह कह रहा है मैं ले गया, अभी कैसे ले गया, किस तरह ले गया, किन वसाइल से ले गया, क्या उसूल कार फरमा थे, बुराक़ की माहियत व हकीकत क्या है। हज़रत जिब्राईल उस शब तशरीफ़ लाए, बुराक़ लेकर हुजूर को बेदार किया, ले गए सहन हरम से ले गए, या बैत जनाब उम्मे हानी से ले गए। हर हर मरहले पर एक बहस तलब, तहकीक तलब, बाब खुला हुआ है। इसलिए मेराज का मज़मून बहुत वसी है। इजमालन जिस तरह भी तसव्वुर कर सकें आप, अल्लाह ऐलान फरमा रहा है मैं ले गया। रिवायतें उसकी तफसीलात पेश कर रही हैं कि हक सुभान व तआला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा, बुराक भेजा, और आप तशरीफ़ ले गए, और फिर उन मनाजिल और उन मराहिल का बयान है जो आपने मुशाहिदा फरमाया, देखा। क्या क्या देखा? जन्नत के मनाजिर देखे, जहन्नम के मनाजिर देखे, लोगों को मुअज़्ज़ब होता हुआ देखा, लोगों को मुतनअम होता हुआ देखा नेमात इलाहिया से। अंबिया से मुलाकात हुई, अंबिया को नमाज़ पढ़ाई, उरूज की मंजिल आई, मेराज की मंजिल आई, इशरा से आगे बढ़े, और आखिरी मंजिल क्या थी? अगर ये सब बयान कर दिया जाए, एक मंजिल वो आई कि जहाँ कहा जाता है, हम नहीं कहते, रिवायत नहीं कहती, कुरान क्या कहता है? फाउहा इला अब्दिही मा औहा। इस एक तर एक एक आयत है कुरान की, मौलाना मुझे सही याद है यही अल्फाज क्या है, फाउहा इला अब्दिही मा औहा, यही है ना आयत, और कुरान की आयत है ना। ये रिवायत का कोई टुकड़ा तो नहीं है, ये किसी शायर के कसीदे का मिसरा तो नहीं है, कुरान की आयत है। क्या आगाज ये है, सुभान अल्लज़ी असरा, क्या कहना उसका जो ले गया अपने बंदे को रातों रात। और दूसरी जगह कह रहा है ये भी एक नाज का अंदाज है, ये भी नाज का अंदाज है, और फिर उसने अपने बंदे पर वही की जो वही करना चाहा। उसने वही फरमाई, फाउहा इला अब्दिही मा औहा, जो उसने अपने बंदे से गुफ्तगू करना चाही गुफ्तगू की। तवज्जो है, अब अगर किसी को आप बुलाएं, आप बुलाएं, कोई साहब बुलाएं, बड़ा छोटा कोई भी किसी को बुलाएं मेहमान,
आपके प्रेसिडेंट साहब किसी को बुलाएं, वज़ीर आज़म साहब किसी को बुलाएं, गवर्नर साहब किसी को बुलाएं, बुलाएं और गुफ्तगू किए बग़ैर वापस कर दें, ये मुमकिन है? समाजियाती एतबार से, अखलाकी एतबार से मुमकिन नहीं है। एक अबस अमल होगा, बुलाया और गुफ्तगू भी नहीं की, वो हक सुबहाना हुआ ताला बुला रहा है। हाँ तो हो भी सकता है, चलिए वो बुलाया था, मगर जैसे हमारे हालात हैं, हमेशा हंगामी हालात में तो हम ज़िंदगी बसर करते हैं, हमेशा हंगामी हालात होते हैं। मैं कुछ कह नहीं सकता, मिनिस्टर साहब तशरीफ़ फरमाएँ, चीफ जस्टिस साहब तशरीफ़ फरमाएँ, और हजरात सब लॉ एंड ऑर्डर को जानने वाले बैठे हुए हैं, ये तजर्बाकार कमिश्नर साहिबान तशरीफ़ फरमाएँ। अब बताइए कि हंगामी हालात भी, हाँ बुलाया तो था मगर वो अचानक कुछ ऐसा हो गया कि गुफ्तगू नहीं हो पाई और मीटिंग कैंसिल हो गई, नहीं, वहाँ बुलाया भी उसका भी ऐलान, गुफ्तगू हुई इसका भी ऐलान। कोई कह नहीं सकता कि सिर्फ मनाजिर देखने के लिए बुलाया था। ये कोई कह नहीं सकता कि सिर्फ मनाजिर जन्नत दिखाने के लिए बुलाया था, जहन्नम दिखाने के लिए बुलाया था, आसमानों की सैर कराने के लिए बुलाया था और बस, इसके आगे कोई बात नहीं थी। अरे वो दिखाने के लिए थोड़ी बुलाया था, इसलिए कि जो चीज इनके सामने बनी हो, वो नूर अव्वल खल्क अव्वल, खल्क अव्वल अव्वल उमा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहले अल्लाह ने मेरा नूर खल्क किया। ये खल्क अव्वल, ये आदम जब आप वो गिल कर दरमियान थे तो ये नबी थे। कुंतु नबियन व आदम व बैन अल मा व तीन, में नबी था जब आदम आप वो गिल के दरमियान थे, जब आदम का पुतला बनाया जा रहा था, जब खमीर गूंधा जा रहा था, जब मिट्टी और पानी को मिलाया जा रहा था, उस वक्त मैं नबी था। तो अब ये कहा जाए कि मेराज का सबब ये था कि जनाब आदम से मुलाकात करानी थी। सबब मेराज को ये कहे, वो कह रहे हैं कि जब आदम बने हैं तो मेरे सामने बने, उस वक्त मैं नबी था, और उसके बाद कहा जा रहा है बुलाया इसलिए गया था कि जनाब आदम से मुलाकात करा दी जाए। ये भी कोई एज़ाज़ है? ये भी कोई एज़ाज़ है? तवज्जो है? असल मसला इस आयत में है, बुलाया और उसके बाद दना फतदल्ला फकान काब कौसैन औ अदना, उसके बाद आगे बढ़ी जो यहाँ पर है कि फाउहा इला अब्दही मा औहा, जो अपने बंदे की तरफ वही करना चाहिए वही की, यानी गुफ्तगू हुई। अब जब आगाज समझ में नहीं आता तो ये कैसे समझ में आ जाएगा गुफ्तगू हुई? मजबूर है मुफस्सिर, तफसीर ना करे गुजर जाए, अपनी आजजी तस्लीम कर ले अलग बात है, मजबूर है मुफस्सिर अक्लन, मंतकी एतबार से, अकली एतबार से, लिसानी मंतक से भी, जब कहा गया कि वही की, सवाल होगा फिर क्या वही की? वही की क्या वही की? और वही की तो हर वही में या अक्सर वही में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम मौजूद हैं, इस वही में जिब्राइल नहीं हैं। जिस तरह मैं पढ़ना चाहता हूँ ना मेराज,
अब बिल्कुल वक्त नहीं है, और जिस तरह सुनना चाहते हैं आप हजरात उसके लिए भी वक्त नहीं है, लेकिन इसलिए कि बस ताकत साथ छोड़ रही है, बस जहन को करीब ले आऊँ उस मंजिल के। देखिए तहरी तौर पर गुफ्तगू हुई, हज़रत जिब्राइल यहाँ नहीं है इसलिए कि वो पहले साथ छोड़ चुके हैं, मकाम काबा कौसैन और अदना से पहले जनाब जिब्राइल ने कहा मेरी हद यहीं पर है, इसके आगे आप जाएँ, क्या बात है, इसके आगे आप तशरीफ़ ले जाएँ, इसलिए कि यहाँ से अगर अब मैं जनाब सादी शीराजी फरमा चुके हैं, अगर यक सरे मुँह ये बरतर परम फरोगे तजल्ली बेसूजद परम, अगर यहाँ से मैं एक बाल के बराबर भी आगे बढ़ जाऊँ तो तजल्ली का फरोग ये है कि मेरे बालों पर जल के रह जाए। हजरत जिब्राइल अलैहि सलातो वसलाम उनका बहुत बड़ा मर्तबा है, अमीन वही हैं, मगर तजल्लियों का एक खास दायरा है जहां मुहम्मद जा सकता है जिब्राइल नहीं जा सकते। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले में, अच्छा बस समेट रहा हूँ बयान, इसलिए कि बहरहाल बाब मसाइब में भी चंद जुमले कहने होंगे, कुछ गिरिए का हक़ भी अदा करना होगा। अब देखिए जनाब जिब्राइल ने अपनी मंजिल पहचान ली, कहा मैं यहाँ रुक रहा हूँ, इसके बाद आप आगे तन्हा तशरीफ़ ले जाएं, आप तशरीफ़ ले गए और गुफ्तगू भी हुई। अब जब गुफ्तगू हुई तो कुछ अल्फाज होंगे, कुछ जुमले होंगे, कोई आवाज़ होगी, कोई लहजा होगा, कोई बात होगी, जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्लाह तूर पर बुलाया गया और जनाब मूसा ने आवाज़ सुनी और पलट के देखा तो आवाज़ एक दरख्त से आ रही थी। किसी शय से तो अल्लाह ने आवाज़ पैदा की ना, किसी शय से तो पैदा की। अभी मैं उस मुसलमान की सतह पर उतर के गुफ्तगू कर रहा हूँ जिससे बुलंद बातें समझ में नहीं आती। जनाब मूसा कलीमुल्लाह तूर पर गए और एक दरख्त से आवाज़ आई। यहाँ सिर्फ दरख्त का तस्किरा है, अगर कोई पूछता जनाब मूसा से कि आवाज़ में लहजा किसका था तो शायद वो भी कुछ कहते। भाई आवाज़ लहजे के बगैर नहीं हो सकती, नहीं हो सकती। अब यहाँ चूंकि पहाड़ है तूर, कोहे तूर पहाड़ है, तूर सीना पहाड़ है, इस ज़मीन पर है, जब इस ज़मीन पर है पहाड़ है तो वहाँ वैसा ही वसीला होगा। दस्ते अदब जोड़ के अर्ज कर रहा हूँ, अक्ल मंतिक साइंस और हदीस और कुरान सब अपने पेशे नज़र रखें और ये समझने की कोशिश करें, ज़मीन पर गुफ्तगू होगी तो वसीला वैसा ही होगा, पहाड़ पे गुफ्तगू होगी तो वसीला वैसे ही होगा, ठीक है, फ़ज़ा में गुफ्तगू होगी तो वसीला वैसे ही होगा, साउंड के लिए जो मीडिया चाहिए वो मीडिया उस जगह के मुनासिब हाल होना चाहिए जहाँ गुफ्तगू हो रही है, तवज्जो है, उस जगह के मुनासिब हाल होनी चाहिए जहाँ गुफ्तगू हो रही है। तो जनाब मूसा कलीम हक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से गुफ्तगू हुई कोहे तूर पर तो दरख्त वसीला बना, तवज्जो है। अब अमूमन जो वसीला रहता था उस वसीले ने तो साथ छोड़ दिया,
امین وحی نے کہا یا رسول اللہ میری حد یہ ہے یہاں سے آپ تنہا آگے جائیں, اور جب تنہا آگے تشریف لے گئے تو پھر تکلم کا خصوص مخصوص شرف عطا کیا گیا. اب ہم مجبور ہیں پوچھنے پر یا رسول اللہ, اللہ نے کوہ طور پر تو درخت سے آواز پیدا کی تھی, اس خلوت لاہوت میں اس مقام اوادنا پر کس کی آواز تھی, کیسی آواز تھی, کس شے سے آواز آئی؟ نعرہ پوچھنے والوں نے پوچھا, بس طاقت ختم ہو گئی. پوچھنے والوں نے پوچھا اور پوچھنے والے ابو ذر نہیں تھے, پوچھنے والے سلمان نہیں تھے, پوچھنے والے غالباً مقداد بھی نہیں تھے, پوچھنے والے عمار یاسر نہیں تھے. یہ حدیث جو نقل ہوئی ہے وہ نام یاد رکھیے گا, اخطب خوارزم. یہ بزرگوار شیعیان اہل بیت میں سے نہیں شمار ہوتے ہیں, علماء عامہ میں شمار ہوتے ہیں. اخطب خوارزم, انہوں نے اپنی دو کتابوں میں یہ روایت نقل کی ہے, اور روایت ہے جناب عبداللہ ابن عمر سے. جناب عبداللہ ابن عمر ابن خطاب فرماتے ہیں کہ پوچھنے والوں نے رسول اللہ سے پوچھا کہ یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, بأی لغة خاطبك ربك, آپ کے رب نے کس زبان میں آپ سے گفتگو کی, خطاب کیا؟ تو فرمایا کہ خاطبنی ربی بلغة علی ابن ابی طالب. میرے رب نے مجھ سے علی کی زبان میں خطاب کیا. روایت کو مختلف طریقوں سے زیر بحث لانے والے کبھی کبھی کہتے ہیں کہ بھائی یہ عجیب لوگ ہیں, عجیب روایت ہے. روایت تو آپ ہی کی ہے, عجیب لوگ ہیں, عجیب روایت ہے. یہ کہتے ہیں کہ علی کی زبان, علی کی کوئی مخصوص زبان تھی کیا؟ اب یہ بھی سمجھانے کی بات ہے, آپ کو اردو نہیں آتی؟ اردو میں میر اپنی زبان پہ ناز کرتا ہے, غالب اپنی زبان پہ ناز کرتا ہے, انیس اپنی زبان پہ ناز کرتا ہے, سب اردو میں گفتگو کرتے ہیں مگر ہر ایک اپنی زبان کی انفرادیت کا قائل ہے. اتنا ادبی اور لسانی شعور نہیں ہے؟ یقیناً یقیناً اس روایت پر کسی قسم کے اعتراض کی گنجائش نہیں ہے, اس لیے کہ وہاں جب گفتگو ہوئی تو کوئی گفتگو ہوئی. قرآن نے کہا گفتگو ہوئی, قرآن نے کہا وحی نازل ہوئی, اور ناز کیا جو چاہا گفتگو کی. جب گفتگو ہوئی تو کوئی موضوع ہوگا, جب گفتگو ہوئی آواز آئی تو کوئی لہجہ ہوگا. خدا ہو جو نورانیت میں محمد کا شریک ہو, جو نورانیت میں محمد کا شریک ہو, وہی اسی کا لہجہ اس عالم میں گونج سکتا ہے جہاں محمد کے علاوہ جبرائیل کا قدم بھی نہیں جا سکتا. نعرہ حیدری, آواز بلند سلوات. یہ نورانی حقائق ہیں, یہ روحانی حقائق ہیں, یہ عرفانی حقائق ہیں, یہ توحیدی حقائق ہیں, یہ شرک کی باتیں نہیں ہیں, یہ بندوں کو الوہیت کے درجے تک پہنچانا نہیں ہے, یہ الوہیت کی اللہ سبحانہ و تعالی اس حی القیوم کی کامل ترین نشانیوں کا تعارف ہے. محمد مصطفیٰ مخلوق ہیں, علی مرتضیٰ مخلوق ہیں, مگر یہ ایسے مخلوق ہیں جو خالق نما ہیں. یہ ایسے مخلوق ہیں جو خالق نما ہیں, اور یہ سلسلہ آگے بڑھتا ہے. بس گفتگو تمام, گفتگو تمام.
हमारे सामने तो ऐसी मिसालें हैं कि जहाँ आवाज़ का इम्कान भी न हो वहाँ आवाज़ सुनाई देती है। ताकत ख़त्म हो गई मेरी, इसलिए जो कुछ पढ़ना था बाब मसाइब में शायद पढ़ न सकूँ। मैंने वादा किया था कि आज 9 मुहर्रम को 2 शहादतों का तज़किरा करूँगा। एक इमामत हुसैन की वो सबसे बड़ी निशानी जो बज़ाहिर सबसे छोटी थी, वो नन्हा शहीद जिसका पैकर शहादत अकबर से छोटा नहीं है। अकबर की अपनी शान है मगर असगर की अपनी शान है। वो शीर खार जो कई दिनों से प्यासा था, भूखा था, माँ का दूध भी खुश्क हो चुका था, होंठ खुश्क हो गए थे, जबान में कांटे पड़े हुए थे, गशी की कैफियत थी। जैसे ही इमाम की आवाज़ इस्तगासा बुलंद हुई, ये बच्चा झूले में तड़पने लगा। मुझे ऐसा लगता है कि इस बच्चे, ये बच्चा भी कोई मामूली बच्चा नहीं है, ये मरियम का बच्चा न सही मगर रबाब का बच्चा है। हाँ ये ईसा नहीं है मगर ये हुसैन का बेटा अली असगर है। ये भी अल्लाह की अजीम निशानियों में से है, अल्लाह की बड़ी निशानियों में से है। ऐसा लगता है इस बच्चे के हाफिज़े में बाबा की आवाज़ थी। जब हुसैन मदीने से निकल रहे थे तो कहते हैं कि ये बच्चा अपनी एक बहन की आगोश में था, बहन से जुदा नहीं हो रहा था। हुसैन ने, सब ने कोशिश की, फूफी ने कोशिश की, दूसरी बहनों ने कोशिश की, माँ ने कोशिश की, सब ने कोशिश की, लेकिन ये किसी की गोद में आ नहीं रहा था। सब के आखिर में हुसैन करीब आए, बच्चे के कान में कुछ कहा और बच्चा हुमक के बाबा के सीने से लपट गया। अजरकुम अलल्लाह, अजरकुम अलल्लाह। मेरे वालिद माजिद फरमाया करते थे, अजब नहीं आका ने ये फरमाया हो, बेटा तेरा नाम भी महजर शहादत में है। ये आवाज़ असगर के हाफिज़े में मौजूद थी, ये आवाज़ असगर के कान में पड़ी हुई थी कि बेटा तेरा नाम भी महजर शहादत में है। इसलिए जब आका ने आवाज़ बुलंद की, हल में नासरिन यंसुरो ना, कोई मददगार है जो हमारी मदद करे, हल बिन मुगीज़िन युगीज़ुना, कोई फरियाद रस है जो हमारी फरियाद को पहुंचे, तो इस बच्चे ने कहा ये मुमकिन कैसे, बाबा बाबा नुसरत को तलब करें। इसका इसके मानी है कि तमाम शहदा शहीद हो चुके, अब मेरी मंजिल है। बच्चे ने खुद को खैमे से, खुद को झूले से गिरा दिया, खैमे से शोर गिरिया बुलंद हुआ। इमाम तशरीफ लाए, बच्चे को ले गए और बच्चे ने अजब जिहाद किया है। बच्चे ने अजब जिहाद किया है। मैं एक जुमला अर्ज कर रहा हूँ, अदबी ज़ौक रखने वाले इस जुमले को हिफाजत से रख लेंगे अपने पास। खुदा की कसम, बच्चे ने अजब जिहाद किया है, अजब ज़बान में और अजब लहजे में पैगाम रसानी की है। कहते हैं कि जब तीर आकर गले पर लगा है तो बच्चा मुस्कुरा दिया। मैं एक जुमला अर्ज करूं,
نو کے نیزہ پہ حسین کی تلاوت اور تیر کھا کر اصغر کا تبسم، تیر سہ شوبہ کا نشانہ بن کر اصغر کا تبسم اور نو کے نیزہ پر حسین کی تلاوت، دونوں میں ہمیں بڑی مماثلت نظر آتی ہے، دونوں میں ہمیں بڑی مشابہت نظر آتی ہے۔ بچے نے مسکرا کے باپ کے صدمے کو جیسے ہلکا کرنا چاہا، حسین کو اب کوئی سہارا دینے والا نہیں ہے نا، حسین سے کوئی تعزیت کرنے والا نہیں ہے، حسین علیہ السلام سے کوئی پرسے کے لیے آنے والا نہیں ہے، بچے نے مسکرا کے باپ کے اضطراب کو کم کرنا چاہا ہے۔ اور حسین نے کس شان سے، اب آج نو محرم کی مجلس ہے اور امامہ سر پہ بار ہو رہا ہے، عزا خانوں کی رسم یہ ہوتی ہے کہ جب ہم امامہ اتارتے ہیں تو شبیہیں لے کر آپ برآمد ہوتے ہیں، لیکن آپ صبر کریں، جب میں گفتگو ختم کروں تو شبیہیں لے آئیے گا، مگر اب امامہ سر پر بار ہو رہا ہے۔ عشرہ گزر گیا، اب جسے زندگی ملے گی وہ اگلے برس محرم میں یہ سعادت پائے گا۔ بچے نے، چھمائے نے باپ کے ہاتھوں پر تیر سہ شوبہ کے ذریعے سے جام شہادت نوش کیا ہے۔ بچہ مسکرا دیا، حسین بچے کو لے کے آئے اور خیمے گاہ کی طرف جاتے تھے اور پلٹتے تھے، آگے بڑھتے تھے اور واپس آتے تھے، بار بار فرماتے تھے انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ۔ خدا کی قسم کیا جملہ ہے، خدا کی قسم کیا انداز ہے، میں اس منبر پر برابر یہ جملہ کہتا رہا ہوں، جیسے حسین یہ بار امانت ہاتھوں پر لے کر ناز فرما رہے ہیں، چشم فلک دیکھ، دیکھ حسین کے صبر کو، دیکھ حسین کی طاقت کو، دیکھ حسین کے تحمل کو، دیکھ یہ بار مصیبت حسین کے ہاتھوں پر ہے اور رضا کے ساتھ ہے۔ کیفیت یہ ہے کہ ہم سر تسلیم خم کیے ہوئے ہیں، ہماری رضا رضا حق میں ہے۔ حسین بچے کو بلاخر خیمے گاہ کے دروازے پر لے کر آئے اور ماں نے آخری دیدار کیا، ماں نے بس ایک جملہ کہا، بنیا مثلک ینحر، میرے بچے میرے ننھے کیا تیرے جیسے بھی نہر کیے جاتے ہیں؟ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ بس امام نے بچے کو اس امانت کو سپرد خاک فرمایا ہے۔ اگر اسی مقام پہ ٹھہر کے گفتگو ہو تو قیامت خیز گفتگو ہے، قیامت خیز گفتگو ہے، لیکن اب گفتگو کی مجھ میں طاقت نہیں ہے، اس لیے میں مرحوم شاعر سفینہ حضرت قاسم شبیر نقوی نصیر آبادی کا ایک شعر نقل کر کے آگے بڑھ رہا ہوں۔ تمام سننے والے یہ شعر یاد رکھیں گے، کربلا کا مطالعہ کرنے والے یہ شعر یاد رکھیں گے، غور کریں گے۔ کہتے ہیں، حشر تک سوچ عدل انسانی، حشر تک سوچ عدل انسانی، صرف اصغر کا خون بہا کیا ہے؟ حشر تک سوچ، حشر تک سوچ عدل انسانی، صرف اصغر کا خون بہا کیا ہے؟ اصغر کو سپرد لحد کر کے تشریف لائے، آخری خطبہ ارشاد فرمایا، اللہ اکبر، کیا شان امامت ہے، کیا کرم معصوم ہے، کیا لطف ہادی ہے۔ آخری خطبہ ارشاد فرمایا،
اور حجت تمام کی، پھر خیمے میں آئے اور ایک ایک سے رخصت ہوئے، خود اپنے لباس کو تبدیل کیا اور فرمایا کہ مجھے ایک ایسا لباس دو جو کہنا ہو، جو پرانا لباس ہو، جس میں کوئی رغبت نہ رکھتا ہو، تاکہ قاتل کے بعد جب مجھے برہنہ کیا جائے، جب میرے لباس کو سلب کیا جائے، لباس لوٹا جائے، عبا و عمامہ اور ردا لوٹی جائے، تو وہ لباس میرے جسم پر رہے۔ امام نے لباس تبدیل کیا، ایک ایک کو نصیحت فرمائی، جناب سید سجاد کے پاس آئے۔ سید سجاد غشی کی کیفیت میں ہیں، سید سجاد غشی کی کیفیت میں ہیں۔ پھوپھی زینب نے بیدار کیا، سید سجاد نے بابا سے گفتگو شروع کی، کہا بابا جب بھی آپ میرے پاس آتے تھے آپ کے ساتھ عباس ہوتے تھے، آپ کے پاس چچا عباس ہوتے تھے، آپ کے ساتھ بھائی علی اکبر ہوتے تھے، آپ کے ساتھ بھیا قاسم ہوتے تھے، آقا بابا تنہا کیوں نظر آ رہے ہیں؟ امام نے کہا بیٹے سب قتل کر دیے گئے، مردوں میں اب کوئی تمہارے اور میرے علاوہ باقی نہیں آئے۔ یہ جملہ سنا تو جناب سید سجاد نے کہا پھوپھی اماں مجھے ایک عصا لا کے دیجئے، مجھے شمشیر دیجئے۔ امام نے کہا بیٹا یہ عصا اور شمشیر کس لیے؟ کہا عصا کا سہارا لے کر شمشیر سے جہاد کروں گا تاکہ فرزند رسول کے قدموں میں نثار ہو جاؤں۔ فرزند رسول حسین، فرزند رسول حسین، فرزند رسول کی نصرت کروں۔ امام نے فرمایا نہیں، تمہارے اوپر جہاد ساقط ہے اس وقت، تمہیں زندہ رہنا ہے، تمہارے ذریعے سے سلسلہ امامت کو باقی رہنا ہے۔ وصیتیں فرمائیں، صبر اور تحمل کی تاکید فرمائی، دلاسا دیا، اسرار امامت تلقین فرمائے، اور اس کے بعد ایک ایک سے رخصت ہوئے، خیمے سے باہر تشریف لائے۔ اور ایک مرتبہ، یہ برابر آپ سنتے رہتے ہیں مجلس سے پہلے شعر کی زبان میں بھی یہ روایت بیان ہوئی ہے، جب بھی امام سوار ہوتے تھے تو سوار کرتے وقت کبھی عباس ہوتے تھے ساتھ میں، علی اکبر ہوتے تھے، اصحاب ہوتے تھے، اعزاء ہوتے تھے، اقربا ہوتے تھے، بڑی شان سے امام اپنی سواری پہ سوار ہوتے تھے، کوئی لجام فرس تھامتا تھا، کوئی رکاب تھامتا تھا، امام سوار ہوتے تھے۔ اب امام نے ایک مرتبہ دائیں جانب دیکھا، بائیں جانب دیکھا، نظر یمینا و شمالا، بے کسی سے نظر ڈال رہے ہیں، کوئی نظر نہیں آتا۔ جناب زینب نے یہ دیکھا اور قدم خیمے سے باہر نکالا، بھیا اگر عباس نہیں ہے تو میں موجود ہوں، بس زینب کی خدمتیں شروع ہو گئیں، بی بی زینب کی خدمتیں شروع ہو گئیں۔ زینب کا کارنامہ، زینب وہ ہے جس نے حسین کو میدان میں بھیجا۔ زینب وہ ہے جس نے حسین کو میدان میں بھیجا ہے، حسین گھوڑے پہ بیٹھے اور اس کے بعد پھر رخ کیا خیمے کی طرف، یا سکینہ، یا فاطمہ، یا زینب، یا ام کلثوم، علیکن من السلام، تم سب پر میرا آخری سلام۔ بیویوں کا کلیجہ کیسا پھٹ گیا ہوگا، بابا آقا کہہ رہے آخری سلام، یہ انداز ہی عجیب ہوتا ہے، یہ انداز عجیب ہوتا ہے، تم پر آخری سلام۔ ارے کہرام تو اسی وقت برپا ہو گیا، حسین چلے، حسین آگے بڑھے۔ اب یہاں پر واعظ افغانی کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ اب تک تو
मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा था, बस आका नज़र आ रहे थे, भैया नज़र आ रहे थे, हुसैन नज़र आ रहे थे। ये अब जनाब उम्मे कुलसूम फरमाती कि अब भैया नज़र आ रहे थे, लेकिन जब घोड़े पर बैठकर रवाना हुए तो मैंने देखा घोड़े के पीछे पीछे कोई है जो दौड़ रहा है। से बाहर आ गई, मैंने कहा भैया भैया हुसैन रुके, कहा भैया ये मैं क्या देख रही हूँ, कहा बहन जब अकबर मैदान में गए थे तो अकबर के घोड़े के पीछे मैं दौड़ रहा था, इसलिए कि अकबर मेरा फिदिया था, मुझे मेरे नाना रसूलुल्लाह रुख्सत कर रहे हैं, हुसैन अलविदा, हुसैन अलविदा, हुसैन अलविदा।